الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو نہ تم حرام کرو ان پاکیزہ چیزوں کو جو اللہ نے حلال کی تمہارے لیے ولا تعتدوا اور حد سے نہ بڑھو ان اللہ لا يحب المعتدین بے شک اللہ تعالی نہیں پسند کرتے حد سے بڑھنے والوں کو. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی فرما رہے ہیں کہ اے ایمان والوں جنہیں ایمان کا دعویٰ ہے نہ تم حرام کرو ان پاکیزہ چیزوں کو جو اللہ نے حلال کی. ایک تو اسے پتہ لگا کہ اللہ نے پاکیزہ چیزیں حلال کی ہیں, دین اسلام میں پاکیزہ چیزوں کو حلال کیا گیا ہے اور پاکیزہ چیزوں کو استعمال کرنے کی اجازت دی گئی ہے. اور ظاہری بات ہے کہ دین اسلام کے سارے احکامات اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں اور اللہ رب العالمین کو ہی یہ حق حاصل ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ کسی چیز کو حرام کرے یا کسی چیز کو حلال کرے. اللہ کے پاس یہ حق ہے کیونکہ اللہ ہی اس کائنات کے خالق مالک رازق ہیں. تو اللہ کے پاس یہ حق ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے حرام کریں جس کو چاہے حلال کریں, اور اللہ نے پاکیزہ چیزوں کو حلال کیا ہے. جب اللہ نے پاکیزہ چیزوں کو حلال کیا ہے تو اللہ فرماتے ہیں جن پاکیزہ چیزوں کو اللہ نے حلال کیا ہے اے ایمان والو تم ان پاکیزہ چیزوں کو جن کو اللہ نے حلال کیا ہے تمہارے لیے انہیں حرام نہیں کر سکتے اپنے اوپر. ولا تعتدوا اور تم حد سے نہ بڑھو. حد سے نہ بڑھو سے کیا مراد ہے؟ حد سے بڑھنے سے کیا مراد ہوا؟ حد سے بڑھنے سے مراد یہاں پاکیزہ چیزوں کو اپنے اوپر حلال حرام کر لینا ہے. اللہ نے جو چیزیں حلال کی کوئی انسان اللہ کی حلال کرتا ہے پاکیزہ چیز کو اپنے اوپر حرام کر لے گویا کہ وہ حد سے بڑھ رہا ہے, وہ حد سے تجاوز کر رہا ہے. اللہ نے یہ اختیار کسی کو نہیں دیا کہ وہ اللہ کی حلال کردہ چیز کو اپنے اوپر حرام کر لے یا اللہ کی حرام کردہ چیز کو اپنے اوپر حلال کر لے, یہ اختیار کسی کے پاس نہیں ہے. یعنی جس طرح اللہ نے جو چیزیں حرام کی ہیں, شراب, مردار, خنزیر کا گوشت وغیرہ, جو چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں, کوئی بندہ اگر اس حرام کی پرواہ نہ کرے اور ان کو کھا پی لے, ان کو استعمال کر لے جن کو اللہ نے حرام کیا ہے, یا اللہ نے جن چیزوں کو عمل میں لانا اللہ نے حرام رکھا ہے, اللہ معاف کرے, شرک ہے, زنا ہے, عقل و غارت ہے اور اس قسم کی چیزیں ہیں, تو کوئی بندہ اللہ کے حرام کرنے کی پرواہ نہ کرے اور انسان ان چیزوں میں مبتلا ہو جائے, تو جتنا بڑا جرم اللہ کی حرام کردہ چیزوں کی حرمت کو پامال کرنے کا ہے اتنا بڑا جرم ہی اللہ نے جن چیزوں کو حلال کیے ہے ان حلال کردہ اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو اپنے اوپر حرام کرنے کا ہے. ایک مسلمان کے پاس جس طرح یہ اختیار نہیں ہے کہ اگر اللہ نے مردار کو حرام کیا ہے تو وہ اسے حلال کر لے, اگر اللہ نے خنزیر کو حرام کیا تو وہ اسے حلال کر لے, اگر اللہ نے شراب کو حرام کیا تو اسے حلال کر لے, کیونکہ یہ پاکیزہ چیزیں ہیں, یہ خبیث چیزیں ہیں, اللہ نے ان کو حرام کیا ہے, تو جب اللہ نے انہیں حرام کیا ہے تو کوئی مسلمان انہیں حلال نہیں کر سکتا. بالکل اسی طرح جن پاکیزہ چیزوں کو اللہ نے حلال کیا ہے ایک مسلمان اسی طرح انہیں حرام بھی نہیں کر سکتا اپنے اوپر. جو ان چیزوں کو اپنے اوپر حرام کرے گا تو وہ ایسا ہی گناہ ہے جیسے
शराब इस्तेमाल कर लेना, जैसे मुर्दार इस्तेमाल कर लेना, जैसे खंजीर गोश्त इस्तेमाल कर लेना। यानी जिस तरह कोई बंदा शराब पिए तो ये इतना ही बड़ा जुर्म है जितना एक बंदा दूध को अपने ऊपर हराम कर ले, जितना एक बंदा शहद को अपने ऊपर हराम कर ले। जब अल्लाह ने हलाल किए हैं तो किसी के पास क्या इख्तियार है कि वो उसे हराम करे अपने ऊपर। और अल्लाह फरमाते हैं हद से ना बढ़ो, तो हद से बढ़ने में क्या चीज़ शामिल है कि इंसान अल्लाह की हलाल करदा चीज़ों को अपने ऊपर हराम कर ले। इस आयत के शान नज़ूल में आता है कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, जब मैं गोश्त खाता हूँ तो गोश्त खाने से मेरे अंदर तरगीब पैदा होती है, ख्वाहिश उभरती है और ख्वाहिशात की तरफ, नफसानी ख्वाहिशात की तरफ तरगीब पैदा होती है गोश्त इस्तेमाल करने से, तो मैं चाहता हूँ कि मैं गोश्त को अपने ऊपर हराम कर लूँ। तो ये आयत नाजिल हुई कि नहीं, जब अल्लाह ने गोश्त को हलाल किया है तो तुम उसे अपने ऊपर हराम नहीं कर सकते। हाँ, कोई बंदा कम इस्तेमाल करे, ज़्यादा इस्तेमाल ना करे, इसराफ ना करे, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन एक बंदा अल्लाह की हलाल करदा चीज़ को अपने ऊपर हराम नहीं कर सकता। इसी तरह बाद अहादीस में आता है, सही अहादीस में, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से बाद सहाबा बहुत नेक थे। अपनी उस नेकी के अंदर उन सहाबा के राम ने जायज़ा लिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदात तैयबा का, घर से बाहर और घर के अंदर। उन्होंने अज़वाज मुतहरात से पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात ज़िंदगी घर के अंदर क्या हैं, बाहर के मामूलात तो हमारे सामने हैं, हम उनको सुन्नत के मुताबिक अदा करने की कोशिश करते हैं, तो घर के मामूलात आपके क्या हैं। तो अज़वाज मुतहरात ने बताया कि घर के अंदर आप तहज्जुद भी पढ़ते हैं, रोज़े भी रख लेते हैं, और जो भी आपके आमाल थे वो अज़वाज मुतहरात ने बताए। तो एक सहाबी ने अर्ज़ किया, बाद अज़वाज मुतहरात के सामने, कि एक सहाबी ने अर्ज़ किया कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह ने तो उनके अगले पिछले सब माफ़ किया हुआ है, उनका तो ख़ास मकाम है अल्लाह के हाँ, तो हमें ज़्यादा अमल करना होगा। तो एक सहाबी ने कहा कि मैं पूरी रात सोऊंगा नहीं, मैं पूरी रात इबादत में गुजार दिया करूँगा। दूसरे सहाबी ने कहा कि मैं रोज़ाना रोज़ा रखूँगा, एक दिन भी ऐसा नहीं होगा जिसमें मैं रोज़ा ना रखूँ, मैं हर रोज़ रोज़ा रखूँगा। और तीसरे शख्स ने कहा कि मैं शादी नहीं करूँगा, शादी करने से इंसान दुनिया के अंदर मसरूफ़ हो जाता है, तो बीवी के अखराजात, बीवी का की ज़िम्मेदारी, फिर बच्चों की ज़िम्मेदारी, तो इंसान दुनिया के अंदर मगन हो जाता है, तो मैं अपने आप को दीन की तरफ, दीन पर कायम दायम रखने के लिए मैं दुनियादारी के अंदर नहीं पढ़ूंगा, मैं शादी नहीं करूंगा। फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन बातों का पता लगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुलाया, बल्कि आपने लोगों को इकट्ठा किया और आपने लोगों को इकट्ठा करके आपने फरमाया कि कुछ लोगों ने ये बातें कही हैं। आपने उनकी तारीफ़ नहीं की उन लोगों की इन बातों की, हालांकि आप देखें उन लोगों ने ये बातें अच्छे जज्बे के साथ कही थी, लेकिन सिर्फ अच्छा जज्बा काफ़ी नहीं होता, खुलूस काफ़ी नहीं होता। खुलूस के साथ असल चीज़ है कि जो वो अमल, उस अमल पर नबी करीम सल्लम की मोहर भी है कि नहीं। अब इन साहबा ने अपने खुलूस के अंदर नबी सल्लम से आगे बढ़ना चाहा, सुन्नत से आगे बढ़ना चाहा। इन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रात सो भी लेते हैं और रात क़याम भी कर लेते हैं, लेकिन वो तो अल्लाह के नबी हैं, उनके तो वैसे ही दर्जात बहुत बुलंद हैं, हमें तो ज़्यादा मेहनत करनी है, हम तो नबी नहीं हैं। तो उन्होंने कहा हम पूरी रात क़याम करेंगे। एक सहाबी ने कहा, उन्होंने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रखते भी हैं और रोज़ा नहीं भी रखते, तो हम तो रोज़ा रखेंगे। तो तीसरे ने कहा कि मैं शादी नहीं करूँगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगों, कुछ लोगों ने ये बातें कही हैं। आपने फरमाया कि ऐ लोगों, याद रखो मैं तुम सबसे ज़्यादा अल्लाह के बारे में जानने वाला हूँ और तुम सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाला हूँ। तुम में से कोई शख्स मुझसे आगे नहीं बढ़ सकता और ना किसी को मुझसे आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ने कुरान करीम में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदय्यिल्लाही व रसूलिही, ऐ ईमान वालों, अल्लाह और अल्लाह के रसूल से आगे बढ़ने की कोशिश ना करो।
तो आपने फरमाया क्या है लोगों, मैं रात को क्याम भी करता हूँ, सोता भी हूँ, मैं रोज़ा रखता भी हूँ और रोज़ा छोड़ता भी हूँ, और मैंने शादी भी की हुई है, शादियाँ भी की हुई हैं। तो आपने फरमाया कि जो मेरी सुन्नत से बेरग़बती करेगा, आगे बढ़ने की कोशिश करेगा, उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। तो गोया कि इन लोगों ने अपने ऊपर कुछ हलाल चीज़ें जो अल्लाह ने हलाल की थी अपने ऊपर हराम करने की कोशिश की। अल्लाह ने दिन में खाने पीने की इजाज़त दी है, तो जिन साहबी ने कहा कि मैं हर रोज़ रोज़ा रखूँगा, तो गोया कि उसने कहा कि मैं हर रोज़ सुबह से लेकर फजर से लेकर मगरिब तक कुछ नहीं खाऊँगा। रोज़े में इंसान फजर से लेकर मगरिब तक अपने आप को खाने पीने से, बीवी के पास जाने से अपने आप को रोकता है। आम दिनों में अल्लाह ने उसकी इजाज़त दी है, रोज़े के अंदर इंसान इन चीज़ों से बचता है। तो जिन साहबी ने कहा मैं हर रोज़ रोज़ा रखूँगा, गोया कि क्या मतलब हुआ उनकी इस बात का कि मैं फजर से लेकर मगरिब तक हमेशा खाने पीने से, बीवी के पास जाने से बाज रहूँगा। अब ये एक ऐसी चीज़ है कि अल्लाह ने इजाज़त दी है खाने पीने की रोज़े के अलावा, और मियाँ बीवी के आपस के ताल्लुकात की। तो अब इन साहिब ने कहा कि मैं पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखूँगा, गोया कि इन्होंने पूरी ज़िंदगी के लिए अपने ऊपर फजर से लेकर मगरिब तक खाना पीना और ये चीज़ें हराम कर लीं। अल्लाह ने रात को सोने की इजाज़त दी है, क़यामुल्लैल की तरगीब दिलाई है, सोने का भी अल्लाह ने हुक्म दिया है, अपने आप को आराम पहुंचाओ। तो दूसरे साहबी ने कहा मैं पूरी रात क़याम करूंगा, गोया कि उन्होंने कहा मैं रात सोऊंगा ही नहीं, अब दिन को सोऊंगा कि नहीं, दिन को तो सोने का इतना मौका नहीं मिलता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो गोया कि अल्लाह ने रात सोने की इजाज़त दी है, रात अल्लाह ने आराम के लिए रखी है, तो इन्होंने अल्लाह की हलाल करदा चीज़ को अपने ऊपर हराम करने की कोशिश की। इसी तरह अल्लाह ने मियाँ बीवी का ताल्लुक़ रखा है, शादी का मामलात रखे हैं, और ये इंसान की फितरी ज़रूरत भी है। तो अब गोया कि वो तीसरे साहबी ने कहा मैं शादी नहीं करूँगा, तो अल्लाह ने शादी वगैरह का सिलसिला रखा है, अल्लाह ने मर्द औरत को पैदा किया है, तो अल्लाह ने औरतों को हलाल किया है मर्दों के लिए। तो गोया कि उन साहबी ने हलाल करदा चीज़ को अपने ऊपर हराम किया। तो ये आयत नाजिल हुई कि ए ईमान वालों, अल्लाह ने वो फ़कीदा चीज़ें जो तुम्हारे लिए हलाल की हैं, तुम उनको अपने ऊपर हराम ना करो। इन अल्लाह, और हद से ना बढ़ो, ये हद से बढ़ना है, ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल से आगे बढ़ने वाली बात है। तो फरमाया इन अल्लाह ला युहिब्बुल मुतदीन, बेशक अल्लाह ताला नहीं पसंद करता हद से बढ़ने वालों को, ये हद से बढ़ना है। जिस तरह अल्लाह की हुरमत वाली चीज़ों को पामाल करना, उनकी हुरमत का ध्यान न करना, ये हद से बढ़ना है, इसी तरह अल्लाह की हलाल करदा चीज़ों को अपने ऊपर हराम कर लेना, ये भी हद से बढ़ना है। बिदात इसी के अंदर आती हैं, कुछ लोग नेकी के नाम पर हलाल चीज़ों को अपने ऊपर हराम कर लेते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी मैं सख्त गर्मी में साया इस्तेमाल नहीं करूँगा। ये क्यों नहीं करेंगे, अल्लाह ने हलाल रखा है, अल्लाह ने साया इस्तेमाल करने की इजाज़त दी है, तो एक बंदा अपने आप को बिला वजह तकलीफ़ में मुबतला करे, तो ये कोई नेकी नहीं है, ये तो हद से बढ़ने वाली बात है, ये अल्लाह की हलाल करदा चीज़ को अपने पर हराम करने वाली बात है। कोई बंदा कहे जी, वालेकुम अस्सलाम, कोई बंदा कहे जी मैं सवारी नहीं करूँगा, मैं जानवर पर या गाड़ी पर या बाइक पर या रेलगाड़ी वगैरह पर या हवाई जहाज़ पर सवारी नहीं करूँगा, भाई क्यों, अल्लाह ने हलाल किया है, अल्लाह ने इंसान के लिए दुनिया की चीज़ें रखी हैं, इंसान नाजायज़ तरीके से उन्हें इस्तेमाल ना करे। तो अल्लाह ताला दूसरी आयत में अल्लाह ताला बड़े ज़ोरदार अंदाज में फरमाते हैं कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाहि अल्लती अख़रजल इबादिही वत्तय्यिबाति मिनर्रिज़्क़। ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि किसने हराम किया अल्लाह की उस जीनत को जो अल्लाह ने अपने बंदों के लिए निकाली, वो तय्यिबाती मिनर्रिज़्क़, और पाकीज़ा रिज़्क़, इसको किसने हराम किया, अल्लाह ने तो इन चीज़ों को हलाल किया। जब अल्लाह ने हलाल किया है तो अल्लाह के बंदों को भी इन चीज़ों को हलाल समझना चाहिए। तो अल्लाह की हुरमतों को पामाल करना, शराब वगैरह, मुर्दार वगैरह, खंजीर वगैरह, अल्लाह की हुरमत का ध्यान ना करना, जितना बड़ा ये जुर्म है उतना बड़ा जुर्म अल्लाह की हलाल करदा चीज़ों को अपने पर हराम करना है, ये एतदा है, और अल्लाह इस एतदा को, हद से बढ़ने को अल्लाह बिल्कुल पसंद नहीं करते। अल्लाह फिर दोबारा तकरार के साथ फरमाते हैं वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यिबा, और खाओ उससे जो रिज़्क़ दिया तुम्हें अल्लाह ने हलाल और तय्यिब।
जब अल्लाह ने तुम्हें एक चीज़ बतौर रिस्क तुम्हारे लिए हलाल रखी है, तुम्हारे लिए एक चीज़ बतौर रिस्क तय्यब रखी है, तो तुम उसे खाओ। तुम खाने से क्यों बाज रहते हो? तुम उसे अपने ऊपर क्यों हराम कर लेते हो? आपको पता है कि कुरैश ने दीन के नाम पर गलत सलत, नबियों की तालीमात के मुताबिक नहीं, कुछ लोगों की देखा देखी, कुछ लोगों से सुन सुना कर कुछ जानवरों को भी अपने ऊपर हराम किया हुआ था कि ये जानवर फलां बुत के नाम वक्फ हैं, इन जानवरों पर सवारी नहीं हो सकती, ये जानवर अगर ज़िबा होंगे तो ये गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबा होंगे, ये जानवर फलां पे हराम है, फलां पे हराम है। जब जानवर की ये कैफियत हो तो वो हराम हो जाता है, उस पर सवारी करना हराम हो जाता है, उसको ज़िबा करके खाना हराम हो जाता है। अल्लाह फरमाते हैं जिसको अल्लाह ने हलाल किया है तुम्हारे लिए, जिसे अल्लाह ने तुम्हारे लिए तय्यब रखा है, तो वो अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिस्क रखा है, उस रिस्क को खाओ, उसको इस्तेमाल करो, उसको अपने ऊपर हराम ना करो अपनी मर्ज़ी से। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून, और डर जाओ अल्लाह ताला से, वो अल्लाह जिस पर तुम ईमान रखते हो। यानी अगर तुम अल्लाह की हलाल करदा चीज़ को अपने ऊपर हराम कर लोगे तो ये अल्लाह पर ईमान के मुनाफी है, जिस तरह अल्लाह की हराम करदा चीज़ को इस्तेमाल करना ईमान के मुनाफी है, इसी तरह अल्लाह की हलाल करदा चीज़ को हराम करना भी ईमान के मुनाफी है। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि अगर एक बंदा कुछ चीज़ों को अपने ऊपर हराम कर लेता है, कोई बंदा दूध को, शहद को या इस किस्म की चीज़ को अपने ऊपर हराम कर लेता है, अब ये चीज़ तो गलत है। अगर कोई इंसान अपने ऊपर किसी चीज़ को हराम कर ले तो वो चीज़ हराम नहीं होगी, लेकिन अगर एक बंदा ला इल्मी में ये काम कर लेता है, अब उस शख्स को क्या करना चाहिए? जी अब ये सवाल है, तो बाज़ लोग कहते हैं कि अगर एक बंदा बीवी को अपने पर हराम कर ले, उसका मामला फ़र्क है, जिहार की सूरत में या किसी सूरत में कोई बंदा कहे मेरी बीवी मुझ पर हराम है, उसके अलावा जो बाकी चीज़ें, अगर एक इंसान अपने ऊपर कोई दूध को, शहद को या इस किस्म की चीज़ को हराम करता है बिला वजह, देखिए एक है कि इंसान किसी चीज़ को अपनी किसी बीमारी की वजह से इस्तेमाल ना करे, एक इंसान को एक चीज़ पसंद नहीं है, बड़ा गोश्त पसंद नहीं है किसी को तो वो इस्तेमाल नहीं करता, किसी बंदे को बड़ा गोश्त उसके मिजाज के मुताबिक नहीं है, बीमार हो जाता है, कोई इस तरह का मसला है, बीमारियां वगैरह, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन एक बंदा कह के जी मैं ये बड़ा गोश्त खाऊँगा, ये ज़्यादा नेमत है तो मैं ये चीज़ नहीं खाऊँगा, तो ये चीज़ जायज़ नहीं है। अगर एक बंदा हराम कर ले तो क्या कफ़ारा है, तो क्या है इसका हल, अज़ान के बाद बताता हूँ। तो बात ये हो रही थी कि अगर एक बंदा किसी चीज़ को अपने पर हराम कर लेता है तो फिर अब क्या करेगा वो, तो इसके बारे में उलमा का कहना ये है कि अगर एक बंदा बीवी के अलावा किसी और चीज़ को, किसी खाने पीने की चीज़ को अपने ऊपर हराम करे, तो बाज़ उलमा कहते हैं कि वो उसका किसी हलाल करदा चीज़ को अपने ऊपर हराम करना कल अदम है। एक बंदा कह दे कि मैं दूध इस्तेमाल नहीं करूँगा या मैं शहद इस्तेमाल नहीं करूँगा, तो ये चीज़ गलत है, एक इंसान को अपनी इस बात को छोड़ देना चाहिए और इंसान को दूध को, शहद को और इस तरह अल्लाह की हलाल करदा चीज़ों को इस्तेमाल करना शुरू कर देना चाहिए, उसके ऊपर कोई कफ़ारा, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। इमाम शुकानी वगैरह उलमा की ये राय है, वो कहते हैं कि जिन लोगों ने इस किस्म की कस्में खाई थी, जिन सहाबा किराम ने कि मैं पूरी पूरी रात क़याम करूँगा, या वो दूसरे साहबी ने कहा मैं हर रोज़ रोज़ा रखूँगा, तीसरे ने कहा कि मैं शादी नहीं करूँगा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों पर नाराज़गी का इजहार किया था और आपने फ़रमाया था मैं तुम सबसे ज़्यादा अल्लाह के बारे में जानने वाला हूँ, तुम सबसे ज़्यादा डरने वाला हूँ, तो कोई बंदा मेरी सुन्नत को छोड़कर मुझसे आगे बढ़ने की कोशिश ना करे, जो मुझसे आगे बढ़ने की कोशिश करेगा उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। आपने उनको इस बात से मना किया था, आपने उनको हुक्म नहीं दिया कि वो कफ़ारा अदा करें। कोई अगर कोई कफ़ारा होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सहाबा किराम को कफ़ारा अदा करने का हुक्म देते, समझ आई बात। दूसरे लोग कहते हैं बाज़ उलमा कि नहीं, अगर एक आदमी ने ये बात तय कर ली है कि मैं फ़लाँ चीज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा, दूध इस्तेमाल नहीं करूँगा, शहद इस्तेमाल नहीं करूँगा, गोश्त इस्तेमाल नहीं करूँगा, तो गोया कि उसने कसम उठा ली है। वो कहते हैं कि उसको ये कसम तोड़नी पड़ेगी अपनी,
वो इस कसम को बरकरार नहीं रख सकता। जैसे ही मसला उलमा के सामने आएगा, उलमा उसे बताएंगे, उसे फौरन अपनी कसम तोड़नी पड़ेगी और उसे कसम तोड़ने का कफ़ारा अदा करना पड़ेगा। और कसम तोड़ने का कफ़ारा क्या है? 10 मिसकिनों को खाना खिलाना, या 10 मिसकिनों को कपड़े पहनाना, या ग़ुलाम आज़ाद करना। और जो बंदा ये तीनों काम ना कर सके तो फिर 3 दिन के रोज़े रखना, जैसे अगली आयत में आ रहा है। तो बाज़ उलमा की राय ये है कि अगर एक बंदा एक हलाल चीज़ को अपने पास हराम कर ले बीवी के अलावा, बीवी का मसला ख़ास है, बीवी के अलावा अगर एक बंदा किसी हलाल करदा चीज़ को अपने पर हराम कर ले, बाज़ उलमा की राय यह है कि वो उसकी बात करना लगव है, तो कोई कफ़ारा नहीं है उस पर, बस उसे उस चीज़ को उलमा से पूछेगा, उलमा उसे बताएंगे कि तू अपने ऊपर फलां चीज़ को हराम ना कर बल्कि तू उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दे, कोई कफ़ारा नहीं है। दूसरे उलमा कहते हैं, और उनकी दलील है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा किराम पर, जो इस आयत के शान नज़ूल है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा किराम पर कोई कफ़ारा नहीं डाला था। दूसरे उलमा कहते हैं कि नहीं, ऐसे लोगों पर कसम का गफ़ारा होगा, ये चीज़ कसम के हुक्म में होगी। इनकी क्या दलील है? वो कहते हैं कि इस आयत के बाद आगे अल्लाह ताला ने कसम के गफ़ारे के अहकाम बयान किए हैं। अगली आयत में हम आयत नंबर 88 पढ़ रहे हैं, आयत नंबर 89 में अल्लाह ने कसम के अहकाम बयान किए हैं। तो वो कहते हैं कि चूँकि इस आयत के बाद कसम के अहकाम बयान हुए हैं और उसमें कसम का गफ़ारा जिक्र हुआ, तो पता लगा ये चीज़ कसम के कायम मुकाम है, तो कफ़ारा अदा करना चाहिए। अब सही बात क्या है, कफ़ारा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, किसकी बात ज़्यादा बेहतर लगती है? दोनों की बातों की अपनी अपनी तौजीह है। सही बात क्या लगती है? देखिए, ये कहना कि कफ़ारा दिया जाए, ये एक इज्तिहादी बात है। ये कहना कि अल्लाह ने इस आयत के बाद कसम के कफ़ारे वाली आयत जिक्र की है, कोई ज़रूरी नहीं है। मुमकिन है अल्लाह ताला इस आयत को यहाँ की बजाय किसी और जगह, एक सफ़े के बाद किसी और पारे में, किसी और सूरत में अल्लाह इस आयत को बयान कर देते। अब अल्लाह ने इस आयत को कहीं और बयान करने की बजाय अगर इस आयत के बाद बयान किया है, तो इससे लाजमन ये नतीजा निकालना कि ये चूंकि अब इस आयत में कसम का गफ़ारा है तो ये चीज़ कसम के हुक्म में है, इससे हतमी तौर पर यह नतीजा निकालना सही नहीं है। और वो जो पहले उलमा की राय है कि कोई गफ़ारा नहीं है, और उनकी दलील ये कि जिन लोगों ने इस किस्म की कस्में उठाई, इस किस्म के वादे किए थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कोई कफ़ारा अदा करने का हुक्म नहीं दिया, ये बहुत वैलिड दलील है। ये तो बकायदा अमलन ये वाकया हुआ ना कि इन लोगों ने कुछ अपने ऊपर कुछ चीज़ों को हराम कर लिया। अब अगर कोई कफ़ारा होता और कुरान की अगली आयत से जिसमें कसम का कफ़ारा जिक्र है, अगर वो आयत से मुराद यही होता कि इन ये चीज़ें कसम के हुक्म में है, उनका कफ़ारा अदा करना चाहिए, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन उन लोगों को कसम का गफ़ारा अदा करने का हुक्म देते। लेकिन अहादीस मुबारक से नहीं मिलता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कसम का गफ़ारा अदा करने का हुक्म दिया हो। तो राजे राय यही महसूस होती है कि अगर कोई बंदा किसी ऐसी चीज़ को अपने ऊपर हराम कर लेगा तो ये काम गलत करेगा, उसे फ़ौरन उस चीज़ से दस्तबरदार हो जाना चाहिए। लेकिन उस पर यह कहना कि कसम का गफ़ारा है, 10 मिसकिनों को खाना खिलाना या कपड़े पहनाना वगैरह वगैरह, तो वो कोई कफ़ारा नहीं है इसका, वो अल्लाह से तौबा इस्तिग़फ़ार करे और बस उस चीज़ को छोड़ दे और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दे। बाकी मैंने बयान किया कि अगर एक बंदा तबी तौर पर अल्लाह की एक हलाल करदा चीज़ को नहीं खाता, एक बंदे को कोई सब्ज़ी या कोई खाना पसंद नहीं है तबी तौर पर या बीमारी की वजह से, वो इस आयत के अंदर आता ही नहीं है, उसका एक अलग हुक्म है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, ला युआखिज़ुकुम अल्लाहु बिल्लग़्वि फ़ी अयमानिकुम, नहीं मुआखज़ा करते तुम्हारा अल्लाह ताला तुम्हारी लगव कस्मों में। अयमानिकुम ये यमीन की जमा है। अल्लाह तुम्हारा लगव कस्मों में तुम्हारा मुआखज़ा नहीं करते, वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़दतुमुल अयमान, लेकिन अल्लाह मुआखज़ा करेगा तुम्हारा बिमा अक़दतुमुल अयमान, साथ उसके जो गिरा बांधी तुमने कस्मों की, यानी जो लगव कस्में हैं अल्लाह उनका मुआखज़ा नहीं करते, और जो तुम्हारे दिलों ने गिरा बांधी है, दिलों ने गिरा बांधी है, उससे क्या मुराद है? उससे मुराद है कि इंसान बड़ा इरादा करके बड़ी अहमियत और अहतमाम के साथ इंसान कसम उठाए, तो इसे अक़दतुमुल अयमान या इसे यमीन मुअक्कदा कहते हैं। कसम को अरबी ज़बान में यमीन कहते हैं, यमीन का लफ्ज़ मतलब दायां हाथ होता है, तो यमीन की जमा अयमान। तो
अब यमीन तो दाएं हाथ को कहते हैं, तो कसम, यमीन से मुराद कसम क्यों है? उलमा कहते हैं कि अरब लोग जब कसम उठाते थे तो दाएं हाथ उठाकर कसम उठाते थे, वल्लाही अल्लाह की कसम मैं ये काम नहीं करूँगा, तो वो दाया हाथ उठाते थे यमीन, इसी से कसम को भी यमीन कहा जाने लगा। तो यमीन का मतलब दाया हाथ भी, जैसे असहाबुल यमीन है दाएं हाथ वाले, और यमीन से मुराद कस्में भी हैं, जैसे यमीन की जमा ईमान, कस्में। अब जो कस्में हैं, जिसको अरबी जबान में यमीन भी कहते हैं या हलफ भी कहते हैं, इसकी तीन किस्में हैं। यहाँ दो किस्मों का जिक्र हुआ है, एक लगव, एक यमीन लगव है, लगव कस्में। लगव कस्में होती हैं कि इंसान इरादे के बगैर, इंसान की ज़बान पर तबी तौर पर, लहजे के तौर पर, बाज़ लोग बोलते हुए गैर इरादी तौर पर कसम उठा लेते हैं, कसम से मैंने ये काम नहीं किया, या कसम से मैं ये काम करूँगा। वो कई दफ़ा मुंह से कसम का लफ्ज़ निकल जाता है, बाज़ लोगों के तकिया कलाम में ये चीज़ शामिल होती है, लेकिन उनका इरादा नहीं होता। तो ये चीज़ लगव कस्मों में आती है, ये चीज़ इसका मुआख़ज़ा नहीं होता। कसम की एक किस्म है जिसको कहते हैं यमीन गमूस, यमीन गमूस। यमीन गमूस का मतलब है कि इंसान किसी को धोखा देने के लिए झूठी कसम उठा ले। जैसे कुछ लोग वो कहते हैं जी फलां काम तुमने किया कि नहीं किया, अगला बंदा उसने काम किया होता है, लेकिन वो अगले बंदे को धोखा देने के लिए झूठी कसम उठा लेता है, कुरान पे हाथ रख लेता है, या अल्लाह का नाम लेकर कहता है कि अल्लाह की कसम मैंने ये काम नहीं किया, हालांकि उसने किया होता है। एक बंदा कुरान पे हाथ रख कर एक गलत बात कर देता है, या अल्लाह का नाम लेकर गलत बात कर देता है, हमारे यहाँ अदालतों के अंदर गवाह बाज़ दफ़ा झूठी कस्में उठा लेते हैं, झूठी गवाही दे देते हैं कसम उठाकर। इसको कहते हैं यमीन गमूस। गमूस का मतलब कि इंसान डबो दे और इंसान डूब जाए, तो तबाह हो जाए, हिलाक हो जाए, गमूस। तो ये वो कसम है जिसका कोई कफारा नहीं होता, लेकिन ये कसम लगव कसम की तरह नहीं है, ये कबीरा गुनाहों में से है। एक बंदे ने अल्लाह का नाम लेकर, उसने अल्लाह के नाम की परवाह नहीं की, कुरान पे हाथ रख के उसने कुरान की हुरमत की परवाह नहीं की, तो उसने फिर भी झूठ बोल दिया, इसका भी कफारा नहीं होता, इसका कफारा नहीं होता। यमीन लगव का भी कफारा नहीं होता, वो तो बगैर इरादे के है। यमीन गमूस ये है अकबरुल कबायर, इससे तौबा की जाती है। जैसे एक बंदा शिर्क से तौबा करता है, जैसे एक बंदा बड़े बड़े गुनाहों से तौबा करता है, इससे तौबा की जाती है, इसका कफारा नहीं होता, ये बहुत बड़ा गुनाह है। तीसरी कसम है जिसको कहते हैं यमीन मुअक्कदा, जिसको अक्कदतुमुल ईमान का है, यमीन मुअक्कदा व अक्कदतुम से, यानी ऐसी कसम जो बाकायदा इरादे के साथ, एहतमाम के साथ, इंसान अपनी बात में ज़ोर देने के लिए कि मैं आइंदा ये काम करूँगा। एक बंदा कहे तुम करोगे, तुम पक्की बात है तुम करोगे, वो कहे अल्लाह की कसम मैं ये काम करूँगा, अपनी बात पे जोर देने के लिए, फिर उससे उसका पास ना रखा जाए, उसको वो कसम तोड़नी पड़े, इसको कहते हैं यमीन मुअक्कदा, इसका कफ़ारा होता है। तो तीन कसम की किस्में हैं, लगव कसम उसका कोई कफ़ारा नहीं है वो गैर इरादी तौर पर, यमीन गमूस इसका भी कफ़ारा नहीं है, क्योंकि ये अकबरुल कबायर है, बहुत बड़ा गुनाह है। और यमीन मुअक्कदा जो इंसान मुस्तकबिल के बारे में अपनी बात में ज़ोर देने के लिए इंसान हलफ उठाता है, तो अगर ये टूट जाए तो इंसान को कफारा अदा करना पड़ेगा। इसी वो यमीन गमूस है, वो कोई उसका कफारा नहीं होता, वो कफारा नहीं है, वो तो इतना बड़ा गुनाह है। एक बंदे ने अल्लाह के नाम की हुरमत का ध्यान नहीं रखा। देखिए एक बंदा कसम उठा लेता है मैं ये काम करूँगा, कोई बंदा आएगा मैं उसकी इज्जत करूंगा, उसके एक बंदे से उस कसम का पास नहीं रखा जाता। देखिए यहाँ इंसान की बशरी कमज़ोरी हाइल हो जाती है, इंसान कहता है मैं नमाज़ पढ़ूंगा हमेशा, उसे सुस्ती हो जाती है, ठीक है, ये एक अलग चीज़ है। लेकिन एक बंदा एक काम उसने किया नहीं है, क्या अल्लाह की कसम उठाकर कहता है मैंने ये काम किया है, एक चीज़ उसकी है नहीं, कहता अल्लाह की कसम ये चीज़ मेरी है, ये यमीन गमूस है, यमीन मुअक्कदा नहीं है, इसका कफारा नहीं होता। ये तो अल्लाह माफ़ करे, ये ऐसी कसम है जो इंसान का बेड़ा गर्क करके रख दे, इंसान को तबाह बर्बाद करके रख दे, ये शिरक की तरह, और ये कत्लो गारत की तरह,
और ये जादू की तरह, ये इतना बड़ा गुनाह है। एक चीज़ का कफ़ारा होना ना होना, कफ़ारा होने ना होने से ये नहीं होता जिस चीज़ का कफ़ारा हो वो चीज़ बहुत बड़ी है और जिसका कफ़ारा ना हो वो चीज़ बड़ी नहीं है। नहीं, ये ज़रूरी नहीं है। यमीन मुअक्कदा ये कम तर है यमीन गमूस से, लेकिन यमीन गमूस बहुत बड़ा गुनाह है, उसका कफ़ारा नहीं है। उसकी तोबा इस्तिग़फ़ार है, जैसा इंसान शिरक से तोबा इस्तिग़फ़ार करता है, बड़े बड़े गुनाहों से तोबा इस्तिग़फ़ार करता है। तो ये जो अदालतों में लोग कसमें उठा लेते हैं, ये तो यमीन गमूस है, ये तो तबाह करके रख देती है इंसान को। इंसान कहता है मैं कफ़ारा अदा कर दूंगा, कफ़ारे से वो यमीन, वो कसम जायज़ नहीं हो जाती। हाँ, एक इंसान के मैं तोबा कर लूँगा बाद में, वो इंसान को क्या पता कि अल्लाह ताला उस झूठी गवाही की वजह से, झूठा कसम उठाने की वजह से अल्लाह ताला उसके दिल पर मोहर लगा दे, अल्लाह उसे तौफीक ही ना दे, और अल्लाह ताला उसे तोबा करने से पहले ही फौत कर दे बिलफर्ज, या जिंदा भी रहे उसे तौफीक ही ना मिले। तो यमीन गमूस बहुत ख़तरनाक काम है। तो यमीन मुअक्कदा, इस पर कफ़ारा होता है। अब इसका कफ़ारा क्या है वो आगे आ रहा है, वो इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे। तो इसी आयत से बाज़ उलमा ने इसे दलाल किया कि अगर एक बंदा अपने ऊपर हलाल करदा चीज़ को हराम कर ले तो उसको इस कसम, इस बात को वापस लेना पड़ेगा और उसे कसम का कफ़ारा अदा करना पड़ेगा, चूँकि अल्लाह ने अगली आयत में कसम का कफ़ारे का जिक्र किया। लेकिन ये बात सही नहीं है। राजे बात यही है कि ऐसे शख्स पर कोई कफ़ारा नहीं है, बस ऐसा शख्स उस जो अपने ऊपर उसने कोई चीज़ हराम की है वो उस हुरमत को अपने ऊपर ख़त्म कर लेगा। वो आपने नहीं खाया, आपको अच्छा लगा, लेकिन देखें आपने उसको हराम समझ के नहीं खाया, हराम नहीं किया। अच्छा, मैंने कहा कि इससे एक बंदा अपनी बीवी को अपने ऊपर हराम कर लेता है, वो मुस्तस्ना है। अगर एक बंदा अपनी बीवी को अपने ऊपर हराम करता है जिहार के नाम पर, या किसी और नाम से इला कर लेता है, या इस किस्म की चीज़, तो उसे पूछा जाएगा कि तुम्हारा इससे मुराद तलाक है? अगर तलाक मुराद हो इला वगैरह तो फिर वो तलाक हो जाएगी। अगर वो कुछ देर के लिए हराम कर लेता है, फिर वो अगर उसको तोड़ता है उस कसम को, तो फिर उसे जो है ना वो फिर वहाँ कफ़ारा होता है बीवी को हराम करने का। उसका जिक्र सूरह तहरीम में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर शहद को या बीवी को हराम किया था, तो वहाँ क़द फ़रज़ल्लाहु लकुम तहिल्लता ईमानिकुम, अल्लाह ने फ़र्ज़ किया तुम्हारे लिए अपनी कस्मों को खोलना, अपनी कस्मों का कफ़ारा। तो बीवी को अपने पर हराम किया जाए उसका तो कफ़ारा होता है, लेकिन बाकी कोई चीज़ हराम की जाए उसका कफ़ारा नहीं होता। वल्लाहु ताला आलम बसल। और उसकी दलील ये, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तीन लोगों पर कोई कफ़ारा नहीं डाला था। सुभान अल्लाह।